दुनिया में एक ऐसा भी चिड़िया है जो घोंसले में 100 से ज्यादा अंडा देते हैं। आइए जानते हैं इस चिड़िया के बारे में। इस पक्षी का नाम है शुतुरमुर्ग। शुतुरमुर्ग एक ऐसा पक्षी है जो एक घोंसले में 100 से अधिक अंडा देता है। इसका प्रत्येक अंडा लगभग 6 इंच लंबा होता है। शुतुरमुर्ग का एक अंडा इतना बड़ा होता है कि एक ही अंडे में पूरा परिवार एक साथ अपना नाश्ता कर सकता है। मुर्गी की 8 से 10 अंडों के बराबर शुतुरमुर्ग का एक अंडा होता है।